हेलो एवरीवन, हेलो गाइस। ये मैं आपको दिखाना चाहती हूँ, ये है हरसिंगार का पत्ता। ये पेड़ जनरली आपकी कॉलोनी में लगा होता है। ये है हरसिंगार। आपको क्या करना है, जिसको भी एकदम सीवियर खांसी है, जिसमें बहुत कफ आ रहा है और बहुत दिन से वो खांसी बेनेड्रिल और जो और भी क्रोसिन सिरप आती है उनसे सही नहीं हो रहा है, वैसे तो पीने की जरूरत नहीं है, तो आप इस पत्ते को इस तरह से, जैसे आप पहले जमाने में विक्स उबालते थे, विक्स की तरह आप इसको पानी में उबालिए और इसकी आप भाप लीजिए, वो भी मुंह से। ऐसे करके आप इसकी भाप लीजिए और आपकी पुरानी से पुरानी खांसी इससे सही हो जाएगी। बहुत ही अच्छी रेमेडी है।